कैसे हो दोस्तों आज मैं जा रहा हूँ बांग्लादेश जो कि पंद्रह दिन की दामवा यात्रा रहने वाली है मैं शुरू से लेके तो अंत तक पूरी यात्रा दिखाऊंगा मेरी तो उसके लिए मेरे साथ बने रहिए तो अभी मैं जा रहा हूँ नागपुर से कोलकाता जो कि शालीमार स्टेशन तक ये ट्रेन जाएगी अभी नागपुर से हम दो तीन लोग बैठे हैं और आगे के स्टेशन में और भी लोग जुड़ेंगे और साथ में चेतिया भंते जी भी अभी हमारे साथ भंते जी और बाकी के लोग भी जुड़ चुके हैं अभी भंते जी सबकी बैठने की, की व्यवस्था करवा रहे हैं तो मैं भी अपने सीट पे बैठ चुका हूँ और बाकी के लोग भी ये पूरा कोच लगभग हमारे ही लोगों से भरा हुआ है और लगभग 24 घंटे बाद हम लोग शालीमार स्टेशन पहुँच चुके हैं और ये रहा हमारा ग्रुप स्टेशन पर पहुंचते ही कुछ लोगों ने गाना गाना भी शुरू कर दिया है अभी भे जी हम सबको कुछ निर्देश दे रहे हैं इस स्टेशन पे मुझे एक उल्टी ट्रेन भी जाते हुए नजर आई अभी हम लोग एक लॉज जा रहे हैं जो कि एक बौद्ध लॉज ही है हमारी बस आ गई जो कि हमें लॉज तक लेके जाएगी तो ये रहा हमारा लॉज लॉज अंदर से बहुत अच्छा है देखने में ये बहुत पुराना लॉज है और इसको बांग्लादेश के बौद्ध चकमा अलियाई ने बनाया था ये रही हमारी रेस्टोरेंट यहाँ सब लोग आराम करेंगे लेकिन मुझे इस वाले कमरे में रहने का मौक़ा मिला था अभी सफ़र से आने के बाद हम लोग खाने की तलाश में बाहर निकले हैं देखते हैं यहाँ कैसा खाना मिलता है अभी तो पूरी सब्जी ही खाने को मिली है यहाँ खाना खाने के बाद हम फिर से रूम पे आराम करने के लिए आ गए अभी आराम करने के बाद हम लोग शाम को कहीं बाहर घूमने के लिए निकल गए हैं हम लोग मेट्रो से जा रहे हैं और हम लोग पहुंच गए हैं स्टेशन बाहर बहुत तेज़ बारिश हो रही है अभी ये पे बाहर रहेले और ये टुकला पाकू ना ना हे आना रैली रात के समय यहाँ रोड पे बहुत अच्छी लाइटिंग लगाई गई है और लॉज पे पहुँचते ही कुछ लोग हमारे साथ और शामिल हो गए हैं और कुछ ही देर में बड़े भंते जी ज्ञान ज्योति भन्ते जी भी शामिल होंगे हमारे साथ तो आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नए दिन के नए वीडियो में धन्यवाद